हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल अगेन। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अपनी वर्लपूल की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का कंप्लीट रिव्यू। तो इससे पहले जो मैंने वीडियो शेयर की थी उस पर आपने मुझे बहुत प्यार दिया है, बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं इसको लेकर। तो बहुत सारे लोग फंक्शंस एंड ऑपरेशंस को लेकर परेशान रहते हैं कि कौन से बटन पर क्या होता है। तो मुझे लगा मुझे इसके लिए एक फुल कंप्लीट डेमो शूट करना चाहिए और एक एक बटन के बारे में आपको बताना चाहिए कि कौन सा बटन किसके लिए है। बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं मेरे पास, जैसे कि टाइम कम हम कैसे करें, वाटर लेवल को कैसे सिलेक्ट करें, तो फ़िल्टर को क्लीन कैसे करें। तो बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं उस वीडियो पे। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन बार में डाल दूँगी। तो आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रही हूँ इसका कंप्लीट डेमो, एक एक बटन के बारे में कैसे कैसे यूज़ करना है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए लेट्स गेट स्टार्टेड विद दिस वीडियो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑन कैसे होगी मशीन। तो उसके लिए आपको प्रेस करना है पावर बटन। तो जैसे ही आप ये वाला बटन ऑन करेंगे सारे फंक्शंस जो हैं एक्टिवेट हो जाएंगे। और अब मैं आपको बता देती हूँ इसके मोड्स के बारे में भी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि P1 जो है आप देख सकते हैं ऑन हुआ है। तो P1 जो है ये डेली मोड है। तो अगर आपके जो कपड़े हैं वो ज़्यादा गंदे नहीं हैं तब आप इसको वॉश करोगे P1 मोड पर। P2 आ जाता है हैवी के अंदर आ जाती हैं हमारी भारी भारी साड़ियाँ, कर्टन्स या फिर बेडशीट्स। तो जितने भी हैवी कपड़े हैं, आप वूलन कपड़ों को भी हैवी ले सकते हो, पर वूलन का अलग मोड दिया गया है इसके अंदर। तो अगर आपको बहुत ही हैवी कपड़े धोने हैं तब आप P2 को सिलेक्ट करेंगे। अब बात कर लेते हैं P3 डेलिकेट मोड की। तो P3 जो मोड है ये सिर्फ आपके डेलिकेट कपड़ों के लिए है, जैसे आपके फंक्शनल कपड़े होते हैं, सिल्क के कपड़े होते हैं, या कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जिनका कपड़ा बहुत ही ज़्यादा थिन होता है, तो उसमें आप यूज़ करेंगे P3 मोड। अब बात कर लेते हैं P4 मोड की। जो P4 मोड है ये वाइट्स कपड़ों के लिए दिया गया है। आप देख सकते हैं वाइट्स लिखा हुआ है। वाइट्स मतलब जितने भी आपके वाइट कपड़े हैं उसके ऊपर कलर ना चढ़े, इसलिए आप यूज़ करोगे P4 मोड को। तो वाइट्स मतलब जितने भी वाइट कपड़े आपने धोने हैं तो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा P4। बात कर लेते हैं P5 की। P5 आप देख सकते हैं ये है स्टेन वॉश के लिए। स्टेन वॉश मतलब बहुत ही ज़्यादा अगर आपके कपड़े गंदे हो चुके हैं, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा स्टेन्स लग चुके हैं, देन आप सिलेक्ट करेंगे P5 को। अब बात कर लेते हैं P6 की। P6 मोड जो है इसके अंदर एंटी बैक्टीरियल मोड है। जितने भी न्यू बॉर्न्स बेबी होते हैं अगर हम उनके कपड़े एंटी बैक्टीरियल मोड पे धोएं तो बहुत ही सेफ़ रहता है। तो आप चाहें तो इसके अंदर डिटोल भी डाल सकते हैं, ये एंटी बैक्टीरियल मोड का काम करेगा। अब बात कर लेते हैं P7 मोड की, जो कि दिया गया है वूलन का। तो जितने भी आपके सर्दियों के कपड़े हैं उसको आप धोएंगे P7 मोड पर। अब बात कर लेते हैं P8 का। तो P8 एक अलग से बेडशीट का मोड दिया गया है। तो अगर आपको बेडशीट धोनी हो तो आप P8 सिलेक्ट करेंगे। अब बात कर लेते हैं P9 मोड की। तो P9 मोड जो है ये सिर्फ साड़ी के लिए दिया गया है, क्योंकि साड़ी के अंदर क्या रहता है, बड़ी ज़्यादा प्लेट्स डलती हैं। तो स्पेशली उस हिसाब से इन्होंने ये वाला जो प्रोग्राम है उसको डिज़ाइन किया गया है। अब बात कर लेते हैं P10 मोड की। P10 जो है ये कोई मोड नहीं है, ये सिर्फ है रिंस एंड स्पिन। मान लीजिए आपने अपने आप घर पर कपड़े धो लिए हैं हाथों से, बस आप चाहते हैं कि कपड़े जो हैं अच्छे से छिछोल जाएं और साथ में सूख जाएं, तो घर पर धोए हुए कपड़ों को बकेट से सीधा निकालेंगे, P10 सिलेक्ट करेंगे। इससे क्या रहेगा, आपके जो कपड़े हैं वो रिंस एंड स्पिन मतलब अच्छे से छिछोल जाएंगे और स्पिन में आपके कपड़े सूख जाएंगे। P11 मोड है स्पिन ओनली, मतलब कुछ लोग होते हैं जिन्होंने धो भी लिए हैं उसके बाद उनको निचोड़ भी लिया है, सिर्फ वो सुखाना चाहते हैं, तो सिलेक्ट करेंगे P11 मोड। कर लेते हैं P12 मोड की। तो P12 मोड उनके लिए है जो कपड़ों को सिर्फ धोना चाहते हैं, सुखाना और छिछोलना नहीं चाहते, निचोड़ना नहीं चाहते, सिर्फ चाहते हैं कपड़े धुल जाएं, तो आप P12 मोड सिलेक्ट करेंगे।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 4 इंडिकेटर दिए गए हैं। एक है सोक, ये मशीन पहले सोक करती है, देन वॉश करती है, देन नीचे उड़ते हैं कपड़े, रिंस करती है एंड देन स्पिन मतलब कि सुखाती है। बात कर लेते हैं छोटे से इंडिकेटर के बारे में। तो ये इंडिकेटर दिया गया है चेक वाटर का। तो अगर पानी सफिशिएंट नहीं होगा, आपने कम पानी डाला होगा, तो ये जो लाइट है ये ब्लिंक करने लग जाएगी। और एक छोटा सा इंडिकेटर दिया गया है वोल्टेज का। अगर आपके घर में वोल्टेज कम आ रही होगी तो ये इंडिकेटर जलेगा और साथ में बीप भी बजेगी। बात कर लेते हैं एक्सप्रेस वॉश के बारे में। तो ये बटन इसलिए दिया गया है क्योंकि कई लोग मुझे मैसेज करके बोलते हैं कि 10-10 कपड़ों को धोने में 1 घंटा लग रहा है। तो अगर आप प्रोग्राम सिलेक्ट करने के बाद एक्सप्रेस वॉश के बटन को प्रेस कर दोगे, तब क्या रहेगा, आपका जो टाइम है वो कम हो जाएगा। डिले वॉश मतलब कि आपको बाद में कपड़े धोने हैं, तो आप डिले वॉश को सिलेक्ट कर सकते हैं। कर लेते हैं वाटर लेवल की। इसके अंदर 5 ऑप्शन दिए गए हैं। एक है ऑटो। ऑटो उसके लिए है लाइक कि अगर आपको पता ही नहीं है कि कितना पानी डालना है, तो आप ऑटो के बटन को दबाओगे तो ये मशीन मेज़र करेगी कि जितने कपड़े आपने डाले हैं उस हिसाब से कितना पानी डलेगा। एक है लो, अगर आपके कपड़े कम हैं तो आप लो पे सिलेक्ट करें। देन एक है मीडियम, थोड़े ज़्यादा हैं तो मीडियम, और ज़्यादा है तो हाई, और अगर बहुत ज़्यादा है तो वेरी हाई सिलेक्ट करेंगे आप। अब बात करते हैं अल्ट्रा क्लीन ऑप्शन के बारे में। अल्ट्रा क्लीन ऑप्शन इसलिए दिया गया है कि अगर आपने कपड़ों को बहुत ही ज़्यादा क्लीन करना हो तब। इसमें भी 3 ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। एक आता है वार्म का, मतलब अगर आपको पानी गर्म करना है। एक आता है हॉट का, अगर आपने पानी बहुत ज़्यादा गर्म करना है। और एक आ जाता है जर्म फ्री मोड का। तो जर्म फ्री मोड अगर आपको कपड़ों में से जर्म्स को निकालना है तब आप इसको यूज़ करेंगे। अभी मैंने आपको सारे ऑप्शन क्लियर कर दिए हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि पानी और सर्फ को कैसे यूज़ करना है, कौन से प्रोग्राम पे क्या है, ये सब। सबसे पहले मैं आपको सिखाती हूँ प्रोग्राम को सिलेक्ट करना। तो हम पहले बंद कर देते हैं। तो आप ये बीप सुन पा रहे होंगे। जैसे ही हम ऑन करेंगे P1 लिखा आ जाएगा, क्योंकि इसका जो फर्स्ट प्रोग्राम है वो है P1। लीजिए हमें धोना है हैवी मोड पर, तब हम क्या करेंगे, इसी प्रोग्राम को सिलेक्ट करेंगे और ये P2 दिखाने लग जाएगा। तो होना है डेलिकेट पर, तब हम एक और बार प्रेस करेंगे, P3 हो जाएगा। अगर हमने वाइट्स मोड सिलेक्ट करना है, इसी प्रोग्राम के बटन को आप सिलेक्ट करेंगे, ये P4 हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपने वुलन्स धोने हैं, ये P7 मोड है, तो आप इसको 2-3 बार प्रेस करेंगे, 5, 6, 7, तो ये आ जाएगा वुलन्स पर। बात कर लेते हैं कैसे कैसे मोड्स पे कैसा कैसा पानी हमें डालना है। मान लीजिए मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट करती हूँ। मान लीजिए मैंने पावर के बटन को ऑन किया है एंड देन मैंने P1 पे सिलेक्ट किया है। तो अगर आप वाटर लेवल को देखेंगे तो ये ऑटो पे आ रहा है। ऑटो मतलब इसके अंदर हमें ऑटो सिलेक्ट करना है, क्योंकि ये ऑटोमेटिक मशीन है तो कुछ ऑपरेशंस अपने आप इसमें सिलेक्टेड हैं। पर अगर मैं धोना चाहती हूँ P2 पर, P2 भी दिखा रहा है ऑटो का, मतलब इस मशीन को टाइम दें, ये अपने आप बताएगी कितना पानी डालना है। अब मैं सिलेक्ट करूँगी P3 को। जैसे ही आपने P3 को सिलेक्ट किया, आप देख सकते हैं जो वाटर लेवल है ये हाई हो गया है। देख सकते हैं वाटर लेवल जो है हाई हो गया। इसको हम चेंज करने के लिए वाटर लेवल को सिलेक्ट करेंगे, हमें वेरी हाई करना है कि हमें मीडियम करना है, तो ये उस हिसाब से ले लेगा। अब हम चलते हैं P4 प्रोग्राम की तरफ। P4 प्रोग्राम में आप देख सकते हैं इस मशीन ने कहा है कि लो वाटर चाहिए हमें, पर हम चाहते हैं कि पानी थोड़ा सा ज़्यादा हम डालें। वाटर लेवल पे जाएंगे, आप देख सकते हैं लॉक हो गया है। लॉक इसलिए हो गया है क्योंकि ये मशीन के कहने का मतलब है जो वाइट कपड़े होते हैं उन्हें हमें लो लेवल पर ही धोना है। कुछ भी कर लो, आपका जो वाटर लेवल है ये चेंज नहीं होगा। और आप देख सकते हैं हॉट का बटन दब गया है ताकि वाइट कपड़े अच्छे से धुले। अगर हम इसको दबाएंगे तो ये जो है ये बंद हो जाएगा। और अगर हम चाहते हैं ज़्यादा पानी गर्म ना हो, सिर्फ वार्म हो, तो हम एक बार दबाएंगे तो ये वार्म पे आ जाएगा, दोबारा दबाएंगे तो हॉट पे आ जाएगा। और जर्म फ्री मोड ये नहीं सजेस्ट करता, तो जर्म फ्री पे ये नहीं आया है। बात कर लेते हैं मुझे स्टेन वॉश पे धोना है, तो मैं P5 सिलेक्ट करूँगी।
P5 में भी आपको लो का ऑप्शन दे रहा है, तो वाटर लेवल हम अपने अकॉर्डिंगली चेंज नहीं कर सकते हैं। P5 के ऊपर मैं जितना मर्जी चेंज कर लूँ, ना तो वाटर लेवल चेंज हो रहा है और ना ही चेंज हो रहा है आपका अल्ट्रा क्लीन का ऑप्शन। हम चलते हैं बेडशीट मोड पर। मैं सिलेक्ट करूँगी प्रोग्राम को P8 पर। P8 पे भी अपने आप सिलेक्ट करेगा कितना पानी डालना है, आप ऑटो ही रहने दें। अगर आप चाहते हैं ज़्यादा पानी डालना, तो लो, मीडियम, हाई, वेरी हाई आप सिलेक्ट कर सकते हैं। पानी भी चेंज कर सकते हैं, गर्म पानी करना है तो आप इसको हॉट पे कर सकते हैं। करते हैं एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फंक्शन की, जो कि है चाइल्ड लॉक को लेकर। तो इसके अंदर चाइल्ड लॉक भी दिया गया है ताकि चाइल्ड जो है इसको खोल ना पाए और उसको कोई करंट वगैरह ना लग पाए। इस मशीन का मैंने बाकी भी रिव्यू किया हुआ है, फुल शॉर्ट में भी बताया गया है, तो अगर आपने वो देखना हो तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बार में डाल दूँगी। आप देख सकते हैं ये जो मशीन है 25 टफ स्टेन्स को जो है रिमूव करती है। 6 सेंस इसके अंदर टेक्नोलॉजी दी गई है जो कि बहुत ही अच्छा वर्क करती है। सारे ऑप्शंस आई थिंक आपको क्लियर हो गए होंगे कि क्या क्या कैसे कैसे यूज़ करना है। तो आज मैं धो रही हूँ डेली मोड पर, तो चलिए डेली मोड पे धोना स्टार्ट करते हैं और मैं आपको शुरू से दिखाती हूँ। ये डेली मोड पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं सिलेक्ट करूँगी पावर के बटन को। ध्यान रखें ऑटोमेटिक मशीन है तो आपको टैप से हमेशा कनेक्ट करनी पड़ेगी। आप इसे मैन्युअली पानी नहीं डाल सकते। कुछ लोग मुझे मैसेज करके पूछते हैं कि मैन्युअली हम डाल दें, तो मैन्युअली आप नहीं डाल सकते। इसको आपको जो है टैप के साथ जब तक मशीन चल रही है तब तक टैप को आपको ऑन करना पड़ेगा। देख सकते हैं मैंने P1 सिलेक्ट किया है। देख सकते हैं P1 सिलेक्ट करते ही जो मेरा वाटर लेवल है ये ऑटो हो गया है, तो मैं इसको ऑटो ही रहने दूंगी। मैं दबाऊंगी स्टार्ट के बटन को और आप देख सकते हैं ऐसे ब्लिंक हो रहा है ये। इसका मतलब ये मशीन अपने आप डिसाइड करेगी कि इसके अंदर कितना पानी डालना है, तो आपको कोई भी वाटर लेवल जो है सिलेक्ट नहीं करना है। तो अब ये मशीन घूमेगी। मैं साउंड को बंद नहीं कर रही हूँ तो आप सुन भी पाएंगे। थोड़ी देर लेगी, ये 1 मिनट लेगी। इसके बाद ये है, आप देख सकते हैं डिसाइड कर लिया है कि इसके अंदर कितना पानी डालेगा। आप देख सकते हैं इसने डिसाइड कर लिया है और ये कह रही है 1 कप ऑफ डिटर्जेंट, और 34 मिनट्स का टाइम भी डिसाइड कर लिया है जैसे मेरे कपड़े हैं। तो आप देख सकते हैं मैं अब टब को ऑन कर रही हूँ। ये जो दिया गया है ये दिया गया है डिटर्जेंट डालने के लिए। तो इस ट्रे को मैं बाहर निकालूंगी और इसके अंदर डाल दूंगी डिटर्जेंट को। तो अब मैं डालने जा रही हूँ डिटर्जेंट को। इसने 1 कप कहा है तो मैं 1 ही कप डालूंगी, इसके अंदर ही डालूंगी मैं। तो आप देख सकते हैं डिटर्जेंट डल चुका है, मैं इसको बंद कर दूंगी। अब हम टब को बंद कर देंगे। अब हम स्टार्ट के बटन को प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं आपको आवाज़ आ रही होगी, पानी जो है वो आना स्टार्ट हो गया है। मशीन ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। देख सकते हैं ये जो मशीन है ये रिंस कर रही है और इसके बाद ये करेगी स्पिन। तो आप देख सकते हैं कि रिंस हो चुका है और अब ये मशीन कर रही है स्पिन। तो 12 मिनट का टाइम बचा है। आप देख सकते हैं कितनी फास्ट ये मूव कर रही है, मतलब ये सुखा रही है अब कपड़ों को। तो अब आप देख सकते हैं कि एंड लिखा आ गया है और हमारे जो क्लोथ्स हैं ये धुल कर रेडी हैं। तो मैं एक बारी आपको अंदर से दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितने ही ज़्यादा सूखे कपड़े निकले हैं, बिल्कुल भी इसके अंदर पानी नहीं है। तो यही खासियत है इस मशीन की। इस मशीन के मैं आपको कुछ प्लस पॉइंट बता दूं, जैसे कि सबसे अच्छा मुझे ये लगा कि इसके अंदर इनबिल्ट हीटर है। तो हीटर लेने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, इनबिल्ट हीटर है, तभी जो है पानी वार्म, हॉट और जम फ्री जैसा आप चाहो वैसे कर सकते हो। सेकंड जो है चाइल्ड लॉक का ऑप्शन दिया गया है जिससे आपकी चाइल्ड की सेफ्टी रहती है। थर्ड जो है एक्सप्रेस वॉश का ऑप्शन दिया गया है जिससे आप टाइम को कम भी कर सकते हैं। देख सकते हैं 10 ईयर की वारंटी दी गई है मोटर के ऊपर। 6 सेंस अल्ट्रा क्लीन मशीन है ये। 25 टफ स्टेन्स को ये रिमूव करती है। बिल्ट इन हीटर है इसके अंदर, तो कोई टेंशन नहीं है पानी गर्म करने की। 99% बैक्टीरिया को ये क्लीन करती है। आप इसके नीचे ट्रॉली ज़रूर लगाएं, नहीं तो ये स्पिन करने के टाइम बहुत ज़्यादा हिलती है।
एक बेनिफिट ये है कि पानी का लेवल आप अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि फुली ऑटोमेटिक मशीन है तो ज़्यादा पानी लेगी ये। तो आप देख सकते हैं इस मशीन में 2 फिल्टर्स हैं, एक लगा हुआ है बैक पे जहाँ पर पाइप अटैच होता है। तो आपने इसको हटाना है पहले एंड धीरे धीरे प्रेस करते हुए इसको निकालना है एंड देन टैप वाटर से क्लीन करके दोबारा यहीं पर फिट कर देना है एंड इसके ऊपर ही हम लगा देंगे अपना पाइप भी। अब बात कर लेते हैं सेकंड फिल्टर की, जो कि आपके टैप जहाँ से अटैच होगी उसके अंदर निकलेगा। आप देख सकते हैं कितना गंदा है, इसको भी टैप वाटर से क्लीन कर कर दोबारा आपको उल्टी साइड फिक्स कर देना। बात कर लेते हैं इस मशीन के प्राइस की। तो मुझे ये पड़ी है 22,000 की जब मैंने ली थी और मुझे इसको लिए हो गए हैं 4-5 साल। तो बस मेरा आज का रिव्यू रिगार्डिंग टू माय 6.5 kg वर्लपूल फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को लेकर। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन आई एम साइनिंग ऑफ, बाय।